तो गाइस इधर मम्मी जो है फूल में पानी डाल रही है, साथ में आशीष पानी लेकर आया था तो वो डाल रहा है। सभी फूल में दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि पूरा पौधे में यहाँ पे पानी डाला जा रहा है। इधर मम्मी जो पूजा करने आई थी तुलसी माता का। वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो दोस्तों आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं और मेरे पीछे है आशीष और मम्मी जो कि छत पे आए थे धूप लेने। तो गाइस इधर जो है सभी लोग यहाँ पे पूजा करने आए थे तुलसी माता का। तो ये अपना फूल एक तो खिला था तो वो तोड़ लिए और इधर आशीष जो है पानी डालने आया था तो पानी उन्हें डाल चुके। अभी जो है धूप काफ़ी कड़ा हुआ है, यानी कि घाम बहुत ही ज़्यादा कड़ा हुआ है और यहाँ पे बर्दाश्त नहीं हो रहा है कि इतना कड़ा हुआ है। अभी फरवरी का महीना है तब पर ही यहाँ पे धूप इतना कड़ा हो चुका है। और साथ में आपको बता दें कि यहाँ पे है आशीष जो कि ये भी धूप लेने आया था, लेकिन इसको इतना गर्मी हो रहा है कि बोल रहा है कि चलो घर, अब बर्दाश्त हो नहीं रहा है। इधर है खुशबू, इधर है खुशी, दिन भर बिस्तर पे ही बैठी रहती है, पता नहीं क्या देख रहा है। हाँ तो मेरा काम है। हाँ पढ़ लो थोड़ा सा। इधर मधु भी आ गई है अपना पढ़ा लिखा के, खाना खा रही है सब्जी और चावल। ये तो खांसी हुआ है। लड्डू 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 तुम नहीं बाकी सब दे, चल दे लड्डू दे। लड्डू मत खाओ, खांसी हुआ है ना। नहीं मत खाओ लड्डू मत, नहीं मत खाओ, खांसी हुआ और बढ़ जाएगा बहुत तेज। देखो मीठा खाने से और ज्यादा खांसी होता है। कह रहा है ना नहीं मत खाओ, दो मत खाओ, दो। क्यों नहीं खाना? खांसी बढ़ जाएगा ना, दो। अरे मारोगे तो और खा जाएंगे, एक खिला दो। फिर हम देंगे, फिर बाहर निकलेगा। चलो अच्छा छोटा वाला खा लो, दो बड़ा वाला इधर दो। जाओ दिमाग लड़ा लड्डू तो है ही है, दिमाग का लड़ाएंगे। मत खाओ उतना भी, खांसी बढ़ जाएगा। खा रहे हो तो तुम्हारे लिए ये कुर्बान। हाँ गाइस अभी सीन ऐसा था कि से खुशी को बहुत दिन से तबीयत खराब था, उसको खांसी हो रहा था, बुखार भी लग गया था, इसीलिए मीठा खाने से मैंने मना किया था। इस तो मीठा खाती तो और ज़्यादा खांसी हो जाता और फिर से दवा चलते रहता, इससे कभी वो ठीक हो ही नहीं पाती और स्कूल भी उसका 2-3 दिन गैप कर दिए, तो इसीलिए उसे मीठा खाने से रोक रहे थे। तो गाइस आप लोग को एक तो चीज़ दिखाते हैं जो कि मोबाइल ख़राब है तब उससे फ़ोटो खींचा जा रहा है, तो दिखाते हैं। वो देखिए गाइस आपको मोबाइल दिखाते हैं। ये देखिए मोबाइल एकदम ख़राब है, कुछ भी टिप रहा है, कुछ भी टिपा नहीं रहा है, फिर भी इससे फ़ोटो खींचने से क्या करें, गरीब इंसान। क्यों ऐसा कर रही हो? गरीब इंसान है ना, फोटो दूसरे का फोन आ गया। मोबाइल ख़राब है फ़ोटो खींचने से, उसमें फोन अभी आया किसी का, फोटो खींचने के बावजूद तुम तो और बकलंड हो। तो गाइस अभी सभी लोग छत पे आ गए हैं और खुशी जो है नीचे बैठी हुई है। क्या कर रही हो जी नीचे बैठ के? धूप है तो चलो धूप लेने। एकदम गजब के बैठी हुई है, जैसे लग रहा है कि क्या वजन हो गया है। तो गाइस अभी जो है धूप ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा है, तो बर्दाश्त किसी को भी नहीं हो रहा है धूप, तो सभी लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे बैठी हुई है और खुशी जो है भी यहाँ पे बैठी हुई है। तो सभी लोग धूप के कारण छाँव में बैठे हुए हैं। जो ज़्यादा है उसी से जा रहा है पंखा चलाने, पंखा चलाना तो उतना भी धूप ऊपर हुआ है, नीचे ठंडा ही लग रहा है। तभी तो ओढ़ना फोड़ना, ये देखिए गाइस ओढ़ना फोड़ना सब यहीं पे है, तो इसी को ओढ़ के सोएगा फिर भी पंखा चलाएगा। तो गाइस अभी जो है खुशी जो है चाय लेकर आई है। चाय है कि कॉफ़ी है? चाय है और ये जा रही है जागृति को देने। अरे ये तो बेच रही है, पिला थोड़ी न रही है। तो गाइस पीते हैं मस्त चाय, चाय गिरा के अरे तो गिराई तो तुम ही ना हो। कैसे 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 गिरा है? तुम गिरा, धक्का तो नहीं दी थी।
ये सब नहीं बताओ। वो देखो कॉफी पे हाथ रखवा के कसम खिला रही है। गीता पे हाथ रख के कसम खाओ ना खुशी। इसका आवाज कितना स्लो है, कुछ भी सुना ही नहीं दे रहा है। लड्डू मुंह में ठुसा दो ना, बड़का वाला जो है। तब इसका गला साफ हो जाएगा। कैसे गिरा था चाय? भांगड़ा करके बताओ कैसे गिरा था। किसके ऊपर गिरा था चाय? नीचे गिरा था तो कोई जला नहीं ना, तो चलो जाने दो, ठीक है। तो गाइस सीन ऐसा है कि चाय दोनों छान रही थी और चाय हाथ से लग के गिर गया था। अच्छा हुआ कि कोई जले उले नहीं, गर्म चाय था। मेरे साथ जो हुआ है वो आपके साथ कभी ना हो। क्या हुआ? आज मेरी मम्मी मेरे साथ जुल्म की है। आज मेरे घर पे मेहमान आए थे तो? वो कहे आओ खुशी मेरे पास बैठो। हम सोचे पैसा मिलेगा, लेकिन मिला तो अभी नहीं बताएंगे कितना मिला, लेकिन बताएंगे बाद में। फिर मम्मी किचन में गई और चाय वाय बनाई, बिस्किट निकाली तो मेरा लार टपका, लेकिन हम खा नहीं पाए। वो कहे आओ मेरे पास बैठो। तुम चुप रहो, हमको बताने दो कहानी, तुम डिस्टर्ब क्यों कर रही हो। पैसा जब निकाले तो मेरा ऐसे आंख पड़ा पैसे पे, ऐसे सट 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 500 रुपया दिए। फिर जब वो चले गए तो मम्मी चूड़ी ऊपर की, ये ले ढाल ढाल ढाल, पैसा दे पैसा दे पैसा दे। मैं जाओ, मैं 100 रुपया दे रही हूँ तुमको और सब बाद में दूंगी, लेकिन मम्मी जो है वो खतरे की सीटी है, बचती रहती है। मैंने सारा पैसा। तुम क्या कर दी 500 रुपया लेके? अरे यार करते ना, मेरे पास भी बहुत काम है, सिर पे हेडेक है।